बच्चों देखो, आज हम हल्क के लिए न्यू ट्रैक्टर लेकर आए हैं। चलो हल्क को घुमाने लेकर चलते हैं अपने टॉय ट्रैक्टर पे। चलो हल्क, घूमने चलते हैं। कितना मजा आ रहा है हमारे ब्लू कलर के ट्रक पे। ओए, ये क्या है रास्ते में? यहाँ पर तो 4 गुड़ियाओं के ऊपर एक काले रंग का सांप बैठ गया है और ये उन गुड़ियाओं को घर नहीं जाने दे रहा है। हमें इस सांप को हटाना पड़ेगा। हल्क, जल्दी आओ ट्रैक्टर में से उतर के और इस काले सांप को यहाँ से जल्दी हटाओ। बिशुम बिशुम, बहुत बढ़िया। अब इसको पकड़ के दूर फेंको जल्दी से, यहाँ से दूर। वो बहुत बढ़िया। चलो अब तुम वापस से ट्रैक्टर में आराम से बैठ जाओ अपनी सीट पर। अब मैं इन गुड़ियाओं को जल्दी से अपने ट्रैक्टर की ट्रॉली में बिठा लेता हूँ, क्योंकि ना इनको इनके घर पे हम छोड़ देंगे, इसके मम्मी पापा के पास। ये लोग बहुत डरे हुए हैं। चलो इनको बिठा लेते हैं। यहाँ पर बैठ जाओ गुड़िया तुम भी, और यहाँ पर आओ। तुम्हारे तो ऑरेंज कलर के बाल हैं और तुम यहाँ आओ, तुम्हारे बाल तो येलो कलर के हैं। चलो तुम्हें सबको लेकर चलते हैं और तुम्हारे मम्मी पापा के पास छोड़ देते हैं। चलो चलते हैं। चलो ट्रैक्टर आराम से चलाना हल्क। चलो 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 चलो। ये क्या है रास्ते में? बाप रे, इतना बड़ा सांप ये रोड के ऊपर क्यों बैठा हुआ है? और यहाँ पर तो 4 छिपकलियां भी रोड के ऊपर बैठी हुई हैं। अरे ये देखो, एक गाड़ी के ऊपर भी छिपकली बैठ गई है। हमें इनको हटाना होगा। ये गाड़ी को जाने नहीं दे रही है छिपकलियां। चलो सबसे पहले इस सांप को हटाएंगे। अरे स्पाइडरमैन, तुम यहाँ पर आराम क्यों कर रहे हो? जल्दी आओ, हमारी मदद करो और इस सांप को यहाँ से हटाओ सबसे पहले। हाँ हटाओ, डिशुम डिशुम, सब डिशुम। बहुत बढ़िया। सबसे पहले इस सांप को हटाओ यहाँ से और दूर फेंक दो इसको। जल्दी हटाओ, जल्दी। वेरी गुड। और जल्दी से इस छिपकली को हटाओ गाड़ी के ऊपर से। हटाओ इसको साइड में और सारी छिपकलियों को हटाओ। देखो ये कितनी बड़ी बड़ी छिपकलियां हैं और इन्होंने हमारी गाड़ियों का रास्ता रोक दिया था। बहुत बढ़िया स्पाइडरमैन, तुम यहाँ पर खड़े हो जाओ 2 मिनट के लिए और मैं जल्दी से इस गाड़ी को सीधा करके रोड पर रख देता हूँ। ये देखो अब रोड पे ये गाड़ी कितने मजे से चल रही है। अरे नहीं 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 नहीं, यहाँ पर तो एक पत्थर भी रखा हुआ है। स्पाइडरमैन जल्दी आओ, इस बड़े पत्थर को भी हटाओ। इस बड़े पत्थर की वजह से गाड़ी रोड पर नहीं चल पा रही। जल्दी हटाओ। बहुत बढ़िया, अब ये गाड़ी आराम से चलेगी। अरे बाप रे, ये सांप तो बड़ा जिद्दी है। अब ये अपनी पूंछ से गाड़ी को रोक रहा है। स्पाइडरमैन जल्दी इसकी पूंछ को पकड़ के भी हटा दो। बहुत बढ़िया। ये देखो, इसने हमारी गाड़ी को टेढ़ा मेढ़ा कर दिया। ये देखो हमारी गाड़ी का बैलेंस खराब हो गया। अब देखो हमारी गाड़ी कितने आराम से चल रही है। ये सांप तो सच में बड़ा शरारती था। इसने तो गाड़ी को परेशान ही कर दिया था। चलो बहुत बढ़िया स्पाइडरमैन, तुम यहाँ पर आराम करो। हम चलते हैं हल्क के साथ घूमने के लिए। गाड़ी तुम यहाँ पर आराम से चलो। अब कोई भी तुम्हें परेशान करेगा तो हल्क स्पाइडरमैन तुम्हारी मदद करेगा। चलो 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 चलो। अरे ये कौन है? यहाँ पर तो एक बहुत ही प्यारा ड्रम बजाने वाला टेडी बियर है। टेडी बियर, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वेरी गुड। अरे ये तो ड्रम बजाने लग गया हमें देखते ही। ये तो बहुत ही बड़े प्यारा है। वाओ। अरे यहाँ पर एक रेसिंग कार है। रेसिंग कार, अरे देखो ये रेसिंग कार तो कितनी तेज चल रही है। वाह, ये तो गोल गोल राउंड कार है और यहाँ पर ये गाड़ी भी घूम रही है। यहाँ पर ये रेसिंग कार भी मजे से घूम रही है। वाह, मजा आ गया इनके साथ तो खेलने में ही। ये तो बहुत ही बढ़िया है। बहुत बढ़िया हल्क, चलो अब हम आगे चलते हैं घूमने के लिए। चलो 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 चलो। ओए, ये क्या है? यहाँ पर तो एक लाल रंग का सांप एरोप्लेन के ऊपर बैठ गया। ये तो एरोप्लेन को उड़ने नहीं दे रहा। इसको हमें हटाना होगा जल्दी से। जल्दी हल्क, जल्दी आओ और इस सांप के बच्चे को यहाँ से उठाकर फेंको जल्दी से। ये एरोप्लेन को परेशान कर रहा है। जल्दी हटाओ हल्क इसको। डिशुम डिशुम। बहुत बढ़िया। अब इसको पकड़ के दूर फेंको जल्दी से। बहुत बढ़िया। ये हुई ना बात। हल्क, तुम तो सबकी मदद करते हो। तुम तो सच में एक सुपर हीरो हो। चलो एरोप्लेन, अब तुम यहाँ पर आ जाओ और तुम यहाँ से आराम से चले जाओ। हमने सांप को हटा दिया, अब तुम्हें कोई भी परेशान नहीं करेगा। जाओ एरोप्लेन। ये देखो एरोप्लेन तो आराम से घूमता फिरता हुआ यहाँ से जा रहा है। ये देखो कभी कैसे घूम रहा है, कभी कैसे घूम रहा है। इसका मजा आ रहा है ऐसे घूमने में, क्योंकि सांप ने इसको पकड़ रखा था। अब ये ठीक है। चलो हम चलते हैं अब। चलो हल्क, अब ट्रैक्टर को आराम से चलाना। चलो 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 चलो। गुड़ियाओं को उनके घर भी तो छोड़ना है। ये देखो हमें गुड़िया की फैमिली मिल गई। यहाँ पर तो 2-2 तोते हैं। ये देखो ग्रीन कलर के तोते हैं यहाँ पर। अरे ये बच्चे के ऊपर मेंढक बैठ गए। हमें इन मेंढकों को हटाना होगा, ये बच्चे को परेशान कर रहे हैं। अरे हल्क, जल्दी से इन मेंढकों को हटाओ। ये देखो सबसे पहले ग्रीन वाले को हटाना, फिर ये ऑरेंज वाले को भी हटाना। हाँ हटाओ हटाओ। ये देखो बच्चे को परेशान कर रहे थे मेंढक। जल्दी हटाओ इनको, मेंढकों को जल्दी साइड में कर दो। ये मेंढक तो बहुत गंदे हैं। चलो हल्क, तुम यहाँ पर बैठ जाओ। अब मैं इन सब बच्चों को उनके मम्मी पापा के पास छोड़ देता हूँ और सबको इनकी हेल्प कर देता हूँ। चलो पहले तुम यहाँ आओ, येलो हेयर वाली गुड़िया, तुम यहाँ पर आओ जल्दी से और यहाँ पर बैठो जल्दी से अपने मम्मी पापा के पास। चलो तुम चारों एक एक करके अपने मम्मी पापा के पास आराम से बैठो और यहाँ पर आराम करना। अब तुम अकेले ऐसे मत जाना, नहीं तो तुम्हें सांप परेशान करेगा फिर से। ठीक है गुड़िया? और तुम इनका ध्यान रखना अपने बच्चों का। और इस छोटे बच्चे को भी उठाकर यहाँ पर बिठा देते हैं। इसके ऊपर मेंढक बैठ गया था। और यहाँ पर देखो बहुत ही प्यारा एक डांसिंग रोबोट है। ये देखो रोबोट डांस करेगा अभी। ये देखो इसमें लाइट भी जलती है। वाव वाव वाव। ये देखो ये देखो ये देखो,
कभी आगे कभी पीछे, कभी आगे कभी पीछे। ये रोबोट तो बहुत बढ़िया डांस करता है ना। चलो रोबोट यहाँ पर खड़े हो जाओ तुम, यहाँ पर चलो। अब हम चल रहे। ये क्या है यहाँ पर? यहाँ पर तो एक जादुई छड़ी है और ये जादुई परी है। जादुई परी की जादुई छड़ी यहाँ रखी हुई है। चलो देखते हैं। अरे ये देखो, इस छड़ी में से तो बुलबुले निकल रहे हैं। ये तो सच में एक बहुत ही अच्छी जादुई छड़ी है। देखो इसमें तो हजारों बबल निकल रहे हैं यहाँ पर। वो तो मजेदार है ये तो। वाओ, इसके साथ खेलने में तो बहुत मजा आ रहा है। सच में जादुई छड़ी बहुत ही बढ़िया लगी मुझे। और जादुई प्रिंसेस, अब तुम जरा यहाँ पर डांस करके दिखाओ। अब तुम्हारी बारी है, चलो डांस करो। ये देखो जादुई परी कितना अच्छा डांस करेगी। देखो इसकी ड्रेस में तो बहुत सारी लाइट भी जलती हैं। इसकी ड्रेस भी बहुत सुंदर है। अब देखो ये गोल गोल घूमेगी। ये देखो अब करेगी ये गोल गोल डांस। ये देखो ये देखो ये देखो। ये जादुई परी तो बहुत ही बढ़िया गोल गोल डांस करती है। देखो कितनी देर तक नाचती है। और इसकी जादुई छड़ी भी बहुत ही बढ़िया है। ये जादुई परी तो बहुत ही क्यूट है। देखो कितना अच्छा डांस करती है। चलो जादुई परी, तुम अपनी जादुई छड़ी के पास बैठ जाओ। तुमने बहुत ही अच्छा डांस किया, वेरी गुड। चलो अब हम चलते हैं हल्क के साथ अपने ट्रैक्टर में। चलो हल्क, ट्रैक्टर आराम से चलाना, ज़्यादा तेज मत चलाना। चलो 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 चलो। ये क्या है? बाप रे, ये इतना बड़ा डंपर ट्रक। इस डंपर ट्रक में तो पत्थर लोड है। ये पत्थर उतारने आई है डंपर गाड़ी। चलो इसके सारे पत्थर उतार देते हैं जल्दी से। ये वाला बटन दबाएंगे वाइट वाला। अब ये देखो सारे पत्थर इसमें से अनलोड हो जाएंगे। ये देखो सारे पत्थर इसमें से निकल गए। अब इसको वापस से ठीक कर देते हैं नीचे करके। ये देखो अब डंपर ट्रक को भेज देते हैं। जाओ डंपर ट्रक, तुम यहाँ से चले जाओ, तुम्हारा काम हो गया। डंपर ट्रक तो चला गया। चलो ओए, ये क्या है? यहाँ पर तो दो बड़े बड़े घर हैं और इस घर के अंदर ये कौन है? स्पाइडरमैन। स्पाइडरमैन तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो तुम यहाँ से जाओ, यहाँ से चलो जल्दी जाओ। ये देखो स्पाइडरमैन तो अब जा रहा है धीरे धीरे यहाँ से। ये देखो मजे से जा रहा है। ये अकेला यहाँ पर क्या कर रहा था? स्पाइडरमैन को हमने यहाँ से भेज दिया। अब देखते हैं इस घर के अंदर कौन है। अरे इसमें तो डांसिंग डॉल है। डांसिंग डॉल तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? चलो बाहर आओ, बाहर आओ। वेरी गुड, यहाँ पर आओ, यहाँ पर आओ। अब यहाँ पर डांस करो। ये देखो डांसिंग डॉल तो मजे से डांस कर रही है यहाँ पर। और स्पाइडरमैन भी यहीं घूम रहा है। ये देखो वाह, कितने अच्छे डांस करती है डांसिंग डॉल। गोल गोल घूमती है। इसके सिर के ऊपर तो पंखड़ी भी लगी हुई है जिसकी हेल्प से मजे से डांस करती है। वाह वाह, ये देखो ये देखो ये देखो कितना अच्छा डांस करती है डांसिंग डॉल। डांसिंग डॉल चलो तुम यहाँ पर बैठो आराम से। तुमने बहुत अच्छा डांस किया। ठीक है, अब तुम यहाँ पर आराम करना। यहाँ पर डांसिंग रोबोट भी है और तोते भी हैं दो ग्रीन कलर के। चलो इनके साथ आराम से खेलना तुम। ठीक है। अरे ये देखो कितने बड़े बड़े घर थे। अरे बाप रे, ये क्या? यहाँ पर तो सारी मछलियों को बाहर निकाल दिया किसी ने। किसने निकाला? ये देखो कछुओं को भी बाहर निकाल दिया, केकड़े को भी बाहर निकाल दिया। अरे ये देखो ये गंदे गंदे डायनासोर हैं। ये डायनासोर नहीं, ये तो मगरमच्छ है। इन्होंने ही इनको बाहर निकाला है। हल्क जल्दी आना और इन मगरमच्छों के बच्चों को जल्दी से बाहर निकालो यहाँ से एक एक करके। ये गंदे पानी, ये गंदे हैं बहुत ज़्यादा। जल्दी निकालो इसको। हाँ, इस वाले को निकालो, बड़े वाले को, और ग्रीन वाले को भी निकालना। सबको निकालो। हाँ निकालो निकालो, बहुत बढ़िया। तीनों के तीनों मगरमच्छ को तो हल्क ने बाहर फेंक दिया। ये हल्क तो सच में सुपर हीरो है। हल्क तुम यहाँ पर बैठ जाओ आराम से। ठीक है, और इन मछलियों को मैं पानी में छोड़ देता हूँ जल्दी से। सबसे पहले डॉल्फिन मछली को, अब ये ग्रीन टर्टल को छोड़ देते हैं, और ये देखो स्टिंगरे फिश को भी छोड़ देते हैं, और ये देखो छोटा टर्टल बेबी टर्टल को भी छोड़ते हैं, और ये देखो स्टार फिश को भी छोड़ते हैं, और यहाँ पर केकड़े को भी छोड़ देते हैं पानी में, और ये देखो यहाँ पर ये सी हॉर्स को भी और मेंढक को भी छोड़ देते हैं। और हमने सारे जानवरों को छोड़ दिया। ऑक्टोपस भी चला गया। अब यहाँ पर तुम आराम से खेलना। ठीक है, चलो अब हम चलते हैं हल्क। चलो चलाओ ट्रैक्टर को तुम आराम से। चलो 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 चलो। ये क्या है रास्ते में? बाप रे, दो दो बड़े बड़े डायनासोर, और यहाँ पर तो एक शेर भैया भी है, और ये तो हमारे ट्रक के ऊपर बैठ गए हैं। ये देखो शेर भी हमारे ट्रक के ऊपर बैठ गया। अरे ये तो हमारे ट्रकों को परेशान कर रहे हैं। इनको हटाना ही होगा। जल्दी से अपने हथौड़े से इनको हटाते हैं। जल्दी से हटाओ इसको, शेर को। डिशुम डिशुम। और इसको भी हटाते हैं, ग्रीन डायनासोर को। डिशुम। और ये देखो बीच में ही गिर गया ट्रक के, और इसको भी ऑरेंज वाले को भी डिशुम डिशुम। ये हुई ना बात। अब हमने सारे डायनासोरों को यहाँ से हटा दिया। ये देखो डायनासोर ने हमारे ट्रक का टायर भी तोड़ दिया। बाप रे, नुकसान कर दिया हमारा इसने तो। इसको पकड़ के साइड में कर देते हैं, और इस वाले को भी जल्दी से पकड़ के साइड में करेंगे। पहले रेड ट्रक को भेज देते हैं यहाँ से। रेड ट्रक तुम जाओ यहाँ से, और येलो और रेड ट्रक तुम भी यहाँ से जाओ जाओ जाओ। अरे अरे, आराम से ठोकर देख के आराम से। और ये देखो हमारा तो टायर टूट गया ट्रक का, और वो भी किसने तोड़ा? इस हमारे ग्रीन डायनासोर ने। चलो इसको हम जोड़ देते हैं। ये देखो हमारे टायर का ट्रक जुड़ गया। चलो बहुत बढ़िया। अब चलते हैं हम लोग मदद कर रहे हैं। सबसे पहले इस डायनासोर को भी यहाँ पर फेंकते हैं।
अब अपने ट्रैक्टर में चलेंगे हम लोग घूमने के लिए। ठीक है हल्क, आराम से चलाना ट्रैक्टर। अरे अरे अरे, हमारे ट्रैक्टर की ट्रॉली गिर गई, इसको जोड़ना पड़ेगा फिर से। ये जुड़ गई हमारे ट्रैक्टर की ट्रॉली, अब हम चलेंगे आराम से। चलो चलो। ये क्या है, छोटा बच्चा? अरे छोटे बच्चे के सिर के ऊपर तो मकड़ी बैठ गई और पैर के ऊपर भी एक मकड़ी बैठ गई। अरे हल्क, जल्दी से मदद करो इस छोटे बच्चे की। अरे मकड़ी को हटाकर फेंको यहाँ से, जल्दी हटाओ इस मकड़ी को, हटाओ इस मकड़ी को, जल्दी हटाओ, हटाओ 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 हटाओ। वाह, हटा दो इसको, हटा दो। देखो दूसरी मकड़ी तो डर के मारे खुद ही कूद गई सिर के ऊपर से। ये हुई ना बात, तुमने बहुत अच्छा काम किया। चलो तुम ट्रॉली में बैठ जाओ और तुम बच्चे तुम यहाँ पर आओ, तुम्हें तुम्हारी फैमिली के पास मैं छोड़कर आता हूँ। चलो यहाँ पर अपने फैमिली के पास बैठो तुम यहाँ पर। अब तुम ऐसे अकेले घूमने मत जाना, तुम्हें मकड़ी परेशान करेगी नहीं तो। चलो अब हम चलते हैं। और देखो हल्क तो मजे से घूम रहा है हमारे साथ, ये देखो। अरे हल्क, आराम से खेलना यहाँ पर तुम। अरे ये क्या है यहाँ पर? अरे अरे अरे, हमारा हल्क गिर गया। हल्क हल्क हल्क, जल्दी आओ जल्दी आओ। तुम तो ट्रॉली में से गिर गए। ये ट्रॉली तो बड़ी गंदी है, इस ट्रॉली ने तुम्हें गिरा दिया। चलो तुम यहाँ पर आओ और तुम आगे ही बैठ जाओ, ये ट्रॉली ने नहीं तो तुम्हें फिर से गिरा देगी। ठीक है, चलो जाओ तुम ट्रैक्टर को लेकर के हल्क। ठीक है, चलो बाय, जाओ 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 जाओ। और ये देखो यहाँ पर तो दो दो ट्रक है, ये रेड ऑरेंज कलर का ट्रक है, ये ग्रीन कलर का ट्रक है, और यहाँ पर एक ग्रीन कलर की कार भी है जिसमें एक ड्राइवर बैठा हुआ है। चलो ट्रक तुम जाओ यहाँ से, ये ट्रक तो चला गया। और ग्रीन ट्रक, अब तुम भी यहाँ से जाओ, चलो जाओ। ये देखो ये तो स्टंट कर रहा है, ये भी चला गया। और तुम भी इधर आओ जरा बच्चे, तुम भी अपनी गाड़ी लेकर जाओ यहाँ से। ठीक है, चलो कल मिलना। चलो जाओ, ये भी चला गया चला गया चला गया। अब देखते हैं इस घरों में कौन रहता है। पहले इस घर में देखते हैं, इस घर में कौन है। अरे इस घर में तो एक टॉय पुलिस कार है, किसी ने इसको बंद कर दिया उल्टा करके यहाँ पर। चलो टॉय पुलिस कार तुम यहाँ से जाओ। ये टॉय पुलिस कार तो बहुत प्यारी है, देखो कैसे जा रही है, इसके अंदर तो लाइट भी जलती है बहुत ही सुंदर सुंदर। और इस घर में देखते हैं कौन है। अरे इस घर में तो डांसिंग काऊ है, डांसिंग काऊ। चलो तुम भी बाहर आकर डांस करो जल्दी से। ये देखो अब ये डांसिंग काऊ भी डांस करेगी, ये देखो ये देखो कैसे सींग हिला हिला के नाच रही है डांसिंग काऊ, ये तो बहुत बढ़िया डांस करती है। चलो डांसिंग काऊ तुम डांस करो, हम तुम्हारे लिए कोई और दोस्त लेकर आते हैं जो तुम्हारे साथ यहाँ पर डांस करे। और इस घर में है एक डांसिंग टॉम कैट, डांसिंग टॉम कैट जल्दी बाहर आओ और तुम भी यहाँ पर डांसिंग काऊ के साथ डांस करो। ये देखो ये दोनों साथ में डांस करने लगे, देखो कैसे खेल रहे हैं दोनों के दोनों, और कैसे अपने हाथ हिला हिला के नाच रहे हैं दोनों के दोनों। और ये देखो ये देखो ये देखो इनका कमाल। और इस घर में कौन है? अरे इस घर में तो एक स्पाइडरमैन और एक गुड़िया है, ये तो ड्रम बजाते हैं। चलो इनको रख देते हैं बाहर। ये देखो ये कितने मस्त ड्रम बजा रहे हैं, और ड्रम की आवाज़ पर टॉम कैट और काऊ भी डांस कर रहे हैं। और देखो पीछे तो पुलिस कार भी मज़े से घूम रही है। चलो अब हम जल्दी से चेक करते हैं दूसरे घर में कौन है। और इसमें है, अरे ये कौन है, इसको बाहर निकाल कर देखना होगा, ये किसकी कार है। जल्दी इसको चेक करते हैं यहाँ पर बाहर निकाल के, ये किसकी कार है। अरे अरे ये तो आयरन मैन की कार है, आयरन मैन भी यहाँ पर घूम रहा है और ये तो सबको टक्कर कर रहा है। ये देखो, अरे कभी किसी को कभी किसी को। ये देखो ये तो बड़ा ही शरारती है, इसने देखो छोटे से स्पाइडरमैन को गिरा दिया, इसको सीधा कर देते हैं। अब ये तो काऊ को टक्कर कर रहा है, अरे ये तो बड़ा शरारती है, बड़ा शरारती है। अरे चलो हम देखते हैं लास्ट वाले घर में कौन है। और इसमें है गाइस एक और टॉय पुलिस कार, ये देखो इसमें भी लाइट जलती है, लाइट वाली टॉय पुलिस कार है। देखो आयरन मैन ने तो छोटी गुड़िया को भी गिरा दिया, इसको भी सीधा कर देते हैं। और देखो सब सारे टॉय कैसे खेल रहे हैं यहाँ पर, कितना मज़ा आ रहा है इनको देखने में। चलो बच्चों वीडियो को लाइक कर दो और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। वीडियो को लाइक कर दो और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो बच्चों। बाय बाय बच्चों, बाय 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 बच्चों, बाय बाय।